तो मेरे साथ में राहुल है और ये फर्स्ट फर्स्ट टाइम कायरोप्रैक्टर था ना, तो इन्होंने फर्स्ट एक्सपीरियंस किया कायरोप्रैक्टर एडजस्टमेंट का। ये बेसिकली कहाँ रहते हो, इंडिया में नहीं रहते, कहाँ रहते हो आप? लंदन। लंदन में रहते हैं और ये इंडिया आए हुए थे अभी, तो ये मेरे पास फर्स्ट टाइम कायरोप्रैक्टर लिया। तो आपका कैसा एक्सपीरियंस रहा पहली बार का कायरोप्रैक्टर का? बहुत अच्छा था, मेरे बहुत टाइम से करना था तो अच्छा था एक्सपीरियंस। ओके, तो आप क्या क्या इशू था, अभी कैसा फील हो रहा है? मेरा पोस्चर का इशू था और अब बैक में पेन था, तो अब वो बेटर है। एंड हिप्स में भी थोड़ा पेन था, लाइक मूवमेंट का इशू था, तो बेटर है वो बेटर। छोड़ दो बिल्कुल बॉडी को, हाथ पकड़ के रखो ऐसे, ठीक है। बॉडी बिल्कुल लूज छोड़ना है, नीचे वाला पैर स्ट्रेट कर दो। ब्रीथ इन, आउट, वेट वेट वेट, टाइट पकड़ो, लंबा सांस छोड़ो, एक और लंबा, इसको टाइट पकड़ना पड़ेगा। हाँ, रिलैक्स, ब्रीथ इन, उधर घूम जाओ, होल्ड करो, हाथों को ऐसे होल्ड करके रखना है ना, ऐसे ही। रिलैक्स, सांस लो, छोड़ो, लंबा सांस लो, छोड़ो, लंबा सांस, छोड़ो, लंबा सांस, छोड़ो, ब्रीथ इन, ब्रीथ इन, आउट, ब्रीथ इन, आउट, रखो, ब्रीथ इन, आउट, ब्रीथ इन, आउट, बिल्कुल लूज छोड़ना है ना, लूज लूज, रिलैक्स छोड़ो बिल्कुल, ब्रीथ इन, आउट, ब्रीथ इन, आउट, रिलैक्स, रिलैक्स छोड़ो बिल्कुल लूज, छोड़ दो, रिलैक्स छोड़ो बिल्कुल, ओपन रखो माउथ को, हल्का सा हल्का सा हल्का सा, और रिलैक्स छोड़ दो पूरा, ओपन, रिलैक्स, रिलैक्स, हाथ याद, इधर रखो हाथ, हाथ ऐसे, नीचे रखो, इधर भी रखो ऐसे, पीछे पुश करो मेरे एल्बो पे, लीन लीन लीन, रिलैक्स, लंबा सांस लो, छोड़ दो, बॉडी छोड़ो, लीन छोड़ो बॉडी, बस,
हाथ दोनों नीचे रख लो साइड में। गर्दन ऊपर उठाओ, नीचे रखो। तो रिलैक्स, लंबा सांस छोड़ो, लूज लूज लूज। पीछे आओ थोड़ा सा गर्दन को। बस हो गया। तो ये आप इस तरह से क्रॉस लेग करके ऐसे बैठ नहीं पाते, ये नीचे नहीं जाता। ठीक है, लेटो, छोड़ दो, बिल्कुल रिलैक्स छोड़ दो, लूज, लंबा सांस छोड़ो, लंबा सांस छोड़ दो, रिलैक्स छोड़ो, बिल्कुल लंबा सांस लेना है। बैंड करो। इस तरफ का रिस्ट्रिक्शन है, उधर का कम रिस्ट्रिक्शन है, ये रिस्ट्रिक्शन है ज्यादा। ब्रीद इन, आउट, छोड़ो, बस सांस छोड़ो, अब मोड़ो, इसको मोड़ो, छोड़ दो, मोड़ो। हाँ ठीक है, इसको पहले बैंड करो, करो, अब उसको बैंड करो। बेटर है पहले से, मतलब थोड़ा बेटर है। टाइट है, अडॉप्टर्स भी टाइट है। ठीक है, इधर आओ। ठीक है, एक्सटेंड करेंगे, देन इन्वर्ट करेंगे। अगेन 1 2 3 4 2 3 4 5 6 7 8 9 10। रिलैक्स,